दोस्तों कई बार हमारे साथ ऐसा होता है हमारे फ़ोन में जो स्पीकर की आवाज़ है वो नहीं आती है। हम कोई वीडियो प्ले कर ले, कोई नोटिफिकेशन आता है, कोई भी मैसेज आता है, तो ऐसे में हमारे फ़ोन में कोई साउंड ही नहीं आता। तो देखिए ये 2-3 कंडीशन से होता है, यानी कि आपकी सेटिंग में कुछ छेड़छाड़ हुई हो, या सबसे लास्ट जो बहुत रेयर होता है कि आपका स्पीकर खराब हो। आप मैं कह रहा हूँ आप ये मान के चलिए कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि बहुत जल्दी स्पीकर खराब हो जाए। ठीक है, तो आपके सेटिंग से ही ये गड़बड़ी हुई है, हो सकती है। आप सिर्फ 2 मिनट के अंदर ही खुद से अपने मोबाइल की इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बस जल्दी से कर दीजिए। ठीक है, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको अपने इस प्रॉब्लम को सही करने के लिए, फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन में सेटिंग में जाना है। ठीक है, और फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपके किसी भी फ़ोन को लेना है, कोई भी ब्रांड का फ़ोन होगा, आपको उसमें एक ऑप्शन दिखेगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन का यहाँ पे। ठीक है, तो आपको इसको लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो अगर आपके म्यूट पे है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ब्लू कलर में दिया हुआ है म्यूट है, तो आपको इसे ऑफ करके यहाँ पे आपको साउंड पे करना है। ठीक है, साउंड पे आपको चेक मार्क कर देना है और नीचे आगे दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, ये आपको इस वॉल्यूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अगर यहाँ पे ये सब ऑफ है तो आपको इनको तेज कर देना है। ठीक है, इनको पूरा ऐसे बढ़ा देना है, आप जितना ज़रूरत हो आप उस हिसाब से उसको बढ़ा सकते हैं। ठीक है, एक तो ये बात हो गई। और यहाँ पे दोस्तों एक प्रॉब्लम और होती है हमारे फ़ोन में किसी भी तरीके से डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन हो जाता है, जिसे हम डीएनडी बोलते हैं। ठीक है, तो आप अपने फ़ोन में ऐसे डाउन करके आप देख लीजिए कहीं डीएनडी तो ऑन नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में डीएनडी लगा हुआ है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब। तो अगर ये मोड ऑन होता है तो कोई भी मैसेज आएगा, फ़ोन आएगा, हमारा फ़ोन बिल्कुल आवाज़ ही नहीं करेगा, जैसे हमारे फ़ोन में कोई एक्टिविटी हुई नहीं, चाहे वीडियो भी प्ले क्यों ना हो जाए। तो अगर ये ऑन है तो आपको इसको भी ऑफ कर देना है। बस गाइज आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है, यानी कि अब आपके फ़ोन में हर तरीके की साउंड आएगी, जैसे कि अगर आप कोई वीडियो प्ले करते हैं, कोई मैसेज आता है, कोई भी फ़ोन कॉल आता है, वो सारी चीज़ें अब शो होंगी बहुत ही आसानी से। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को फिर से कह रहा हूँ लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ हमें कमेंट जरूर करें।